Hello students, I am Manisha Khatri of Government Multipurpose Higher Secondary School, Jagdalpur. Today we will see about the sounds of English part 3. Some typical cases in RP. इन पिछले क्लास में हमने देखा ना RP यानी रिसीव प्रोनाउंसिएशन. इंडिया में जो हम टीचिंग लर्निंग प्रोसेस में जो फॉलो करते हैं ब्रिटिश इंग्लिश यानी RP को फॉलो करते हैं टेक्स्ट में टीचिंग लर्निंग प्रोसेस में. तो हम इसके अनुसार द साउंड्स ऑफ इंग्लिश को देखेंगे. हमारा प्रोनाउंसिएशन क्यों इनकरेक्ट होता है? क्योंकि हम 26 लेटर्स ऑफ इंग्लिश अल्फ़ाबेट के अनुसार प्रोनाउंसिएशन करते हैं. तो वहाँ पर सिर्फ 26 लेटर्स हैं. वो एक्चुअली रिटन प्रोसेस के लिए होता है. साउंड्स के लिए देयर आर 44 साउंड्स इन इंग्लिश. पिछले क्लासेस में हमने देखा और उसके बाद देखा कि सम टिपिकल केसेस आरपी में भी कितने टिपिकल केसेस होते हैं. जैसे हमने देखा कि आर को कहाँ पर प्रोनाउंसिएशन करना है, र को, और र को कहाँ पर आर को नहीं करना है. वैसे ही हमने देखा कि कहाँ पर ए बोलना है, कहाँ पर अ बोलना है, कहाँ पर दी बोलना है, कहाँ पर द बोलना है. तो ये सारे टिपिकल केसेस को हमने देखे आरपी में. इस क्लास में हम देखेंगे द पास्ट टेंस मेकर ईडी. तो आप सभी जानते हैं कि हम कोई भी वर्ब का पास्ट टेंस, पास्ट पार्टिसिपल, बहुत सारे वर्ब्स का किससे ईडी जोड़कर बनाते हैं. तो ईडी का कुछ टिपिकल केसेस इस क्लास में हम देखेंगे. इफ द ईडी इज प्रिसीडेड बाय अ वॉइस्ड कॉन्सोनेंट, यानी कि ईडी के पहले कोई वॉइस्ड कॉन्सोनेंट साउंड है सच एस ब. हम इसको बी नहीं बोलेंगे क्योंकि फोनेटिक ट्रांसक्रिप्शन के अंदर है तो ये साउंड बन जाता है. ये ब है और व. इट शुड बी प्रोनाउंस्ड एज वॉइस्ड ड. यानी कि ईडी के पहले कोई वॉइस्ड कॉन्सोनेंट साउंड है, कोई वर्ब है जिसका लास्ट में साउंड है ब, जैसे रॉब है ना. तो उसके बाद जो पास्ट टेंस बन रहा है ईडी से बन रहा है तो उसका, तो ये जो पास्ट टेंस रॉब्ड है तो इसको रॉबेड नहीं बोलना. ये क्या, इसका साउंड क्या होगा, सिर्फ ड का है ना. ईडी के बदले रॉबेड नहीं होगा, ये रॉब्ड होगा, ड का साउंड होगा. तो वैसे ईडी के पहले कोई वॉइस्ड कॉन्सोनेंट है व, तो शोव्ड, शोवेड नहीं है, शोव्ड, थ्राइव्ड. तो फिर से हम देख रहे हैं फर्स्ट केस क्या है. ईडी इज प्रिसीडेड बाय ए वॉइस्ड कॉन्सोनेंट साउंड. ईडी के पहले कोई वर्ब है जिसका साउंड लास्ट में ब है, ब या व है, तो उस ईडी का साउंड क्या होगा, ड. जैसे रॉब्ड, शोव्ड, थ्राइव्ड. अब यहाँ पर आप लोग के लिए कौतूहल का विषय है वॉइस्ड कॉन्सोनेंट क्या होता है. तो हम पहले कॉन्सोनेंट्स को देख लेते हैं. देयर आर टू टाइप्स ऑफ कॉन्सोनेंट इन इंग्लिश, वॉइसलेस कॉन्सोनेंट्स एंड वॉइस्ड कॉन्सोनेंट्स. तो हम साउंड्स के अनुसार देख रहे हैं ना. आप याद रखना, जब हम प्रोनाउंसिएशन की बात करें हम साउंड्स के अनुसार देख रहे हैं, हम इंग्लिश लेटर्स के अनुसार नहीं देख रहे हैं. तो यहाँ पर वॉइस्ड कॉन्सोनेंट्स क्या होता है, कैसे हम डिटरमिन करेंगे. एन ईजी वे टू डिटरमिन वेदर अ कॉन्सोनेंट इज वॉइस्ड और नॉट इज टू प्लेस अ फिंगर ऑन योर थ्रोट. यानी कि हम कैसे डिटरमिन करेंगे, हम थ्रोट, कंठ के ऊपर में एक फिंगर, आप एक उंगली रख दीजिए, एक फिंगर रख दीजिए जब उस साउंड को उच्चारण करते हैं. इफ यू फील अ वाइब्रेशन, अगर आपको एक वाइब्रेशन, कंपन महसूस होता है तो द कॉन्सोनेंट इज अ वॉइस्ड वन. तो जब हम जो इंग्लिश कॉन्सोनेंट साउंड्स को जब हम उच्चारण करते हैं तो अगर हम जब कंठ के ऊपर में एक फिंगर रख देंगे तो कंपन आएगा, तो वो कॉन्सोनेंट क्या होता है, वॉइस्ड. जैसे कौन कौन से वॉइस्ड कॉन्सोनेंट्स हैं, ब है ना, ड. तो जब देखिए कंठ के ऊपर में फिंगर रखिए और उच्चारण करिए ब, तो ब एक कंपन महसूस हो रहा है ना, ड एक कंपन महसूस हो रहा है, ग ये ज है, ज. जैसे किसमें ज आता है, क्लोजर, मेजर, ज है ना. ज साउंड है, हम इंग्लिश अल्फाबेट्स की बात नहीं कर रहे, अल्फाबेट्स में ज नहीं मिलेगा आपको, साउंड से ज. ल, म, न ये क्या है, अंग, जैसे सिंग, रिंग, र ये है ज. ये द, देन का द, ये व, और ये व का हलंत वाला, जैसे स्विम, स्विम में हम, ये भी व है, जो डब्ल्यू का जो साउंड होता है वो छोटा व, तो और वी में पूरा व है ना. तो ये क्या है, य, और ये क्या है, ज. तो ये सब साउंड जब हम म जब उच्चारण करें, न, अंग, तो इसमें वाइब्रेशन हो रहा है. तो जब जिन कॉन्सोनेंट्स को हम उच्चारण करते समय कंठ से वाइब्रेशन निकलता है तो वो वॉइस्ड कॉन्सोनेंट्स है. और जितने भी वॉल्स हैं,
जितने भी वॉवल्स हैं मोनोप्थॉन्ग्स यानी शॉर्ट वॉवल्स, लॉन्ग वॉवल्स यानी डिप्थॉन्ग्स, हमने पिछले क्लास में देखा साउंड्स के अनुसार 20 वॉवल्स होते हैं, 12 शॉर्ट वॉवल्स होते हैं मोनोप्थॉन्ग्स और 8 डिप्थॉन्ग्स होते हैं लॉन्ग वॉवल्स। तो जब वॉवल्स का उच्चारण करते तब भी हमारे कंठ से वाइब्रेशन महसूस होता है ना, जब हम कंठ के ऊपर फिंगर रखते हैं तो वाइब्रेशन होता है। तो जितने वॉवल्स है वो सारे वॉइस्ड साउंड्स हैं। अब वॉइसलेस कॉन्सोनेंट्स किसको बोलते हैं? वॉइसलेस कॉन्सोनेंट्स डू नॉट यूज द वोकल कॉर्ड्स टू प्रोड्यूस देयर हार्ड परक्यूसिव साउंड्स, दीज आर द वॉइसलेस कॉन्सोनेंट्स। तो वॉइसलेस कॉन्सोनेंट्स के लिए हमारे वोकल कॉर्ड से कोई वाइब्रेशन नहीं निकलता है। जैसे ये क्या है, च, ह, क, ये हार्श साउंड्स है ना, ये यहाँ इसके लिए वाइब्रेशन नहीं निकलता है। च, ह, क, प, स, ये श, ट, थ। जैसे वॉश्ड, कोट्स, वॉश्ड, हुक्स, ड्रॉप। तो ये सब दिस वी हैव सीन वॉइसलेस कॉन्सोनेंट एंड वॉइस्ड कॉन्सोनेंट्स। ये बहुत ज़रूरी है वॉइस्ड कॉन्सोनेंट्स और वॉइसलेस कॉन्सोनेंट्स को जानने के लिए जब हम उच्चारण करते हैं। तो फिर से हम देखते हैं ईडी के पहले कोई वॉइस्ड कॉन्सोनेंट्स है, हमने देखा ब, ड वॉइस्ड कॉन्सोनेंट्स है। तो जो पास्ट टेंस में का ईडी है उसके पहले कोई वर्ब है दैट इज एंडिंग विथ वॉइस्ड कॉन्सोनेंट्स, तो उसका उच्चारण ड का होगा, जैसे रॉब्ड, शॉब्ड, ट्राइड। सेकेंड केस हम देखेंगे, इफ द ईडी इज प्रिसीडेड बाय ए वॉवल साउंड, है ना, वॉवल जितने भी वॉवल्स हैं हम देख रहे हैं सब वॉइस्ड है क्योंकि वो कंठ से निकलते हैं। जब वो निकलते हैं तो कंपन महसूस होता है हमारे कंठ में। तो जितने वॉवल साउंड्स है तो अगर कोई ईडी है, ईडी के पहले कोई वर्ब है जिसका लास्ट में कोई वॉवल है तो उसका उच्चारण भी ड का होता है, बिकॉज वॉवल्स आर ऑलवेज वॉइस्ड। जैसे एग्जाम्पल फ्रीड है ना, ये ईडी पास्ट टेंस मेकर है और उसके पहले जो वर्ब है उसका लास्ट में साउंड क्या ई है ना, तो फ्रीड ड का उच्चारण होगा, फ्राइड, लाइड। If the ed is preceded by a vowel sound, it should be pronounced as voiced ड। ed के पहले कोई vowel sound होगा तो उसका pronunciation क्या होगा, ड, जैसे freed, fried, lied। अब देखेंगे कुछ exception। If the ed is preceded by ट, it should be pronounced as voiced id। जैसे ईडी है ना, ईडी के पहले कोई वर्ब है और उसका लास्ट साउंड ट है, ट है तो उसका उच्चारण क्या होगा, ईडी, ईड से, है ना, ये क्या है, इड। ये साउंड है ना, तो साउंड फोनेटिक ट्रांसक्रिप्शन के अंदर में इसको आईडी नहीं बोलेंगे, इड बोलेंगे। एग्जाम्पल्स क्या, डॉटेड है ना, इसको डॉटेड नहीं बोलेंगे, डॉटेड, रॉटेड, प्लॉटेड। क्या है, ईडी है ना। इफ द ईडी पास्ट टेंस में अगर ईडी है उसके पहले कोई वर्ब है और जिसका लास्ट में साउंड ट है, जैसे डॉट, डॉट एक वर्ब है और उसका लास्ट साउंड क्या, ट है, तो जब हम पास्ट टेंस बना रहे हैं डॉटेड लिख रहे हैं लेकिन उसको डॉटेड उच्चारण नहीं करेंगे, क्या होगा, डॉटेड, रॉटेड, प्लॉटेड। नेक्स्ट केस क्या है, ऑल द पास्ट एंड पास्ट पार्टिसिपल मार्कर ईडी when preceded by verbs ending in voiceless consonants, है ना। अभी तक हमने voiced consonants के बारे में देखा, voiceless consonants यानी जिसको हम उच्चारण के लिए हमारा कंठ से वाइब्रेशन नहीं निकलता है। तो वैसे जो साउंड से कोई वर्ब एंड होता है अदर देन टी, टी के अलावा, है ना, ट के अलावा जो बाकी एंड होता है इज प्रोनाउंस्ड एज ट। जैसे बुक है ना, बुक क्या है, वॉइसलेस कॉन्सोनेंट है, ट को छोड़ के, ट के लिए क्या होता है, ईड, ईड का होता है, डॉटेड। ट को छोड़ के बाकी जितने भी वॉइसलेस कॉन्सोनेंट्स है देखिए, ट को छोड़ के च है, फ है, क है, प है, स है, तो जितने वॉइसलेस कॉन्सोनेंट्स हैं ट को छोड़ के, तो वो जो पास्ट टेंस मेकर होते हैं तो ईडी के जगह में वो बुक्ड होता है ना। इसको बुकेड नहीं बोलना, ये क्या होगा, बुक्ड, बुक्ड। ड भी नहीं आएगा क्योंकि ड कब आता है, वॉइस्ड कॉन्सोनेंट्स के अनुसार। ये क क्या है, वॉइसलेस कॉन्सोनेंट है, हार्श, हार्श साउंड निकलता है जिसका कंठ से वाइब्रेशन नहीं होता है। तो इसका जो पास्ट टेंस मेकर होता है ईडी, उसको हम साउंड के अनुसार क्या बोलते हैं, बुक्ड, है ना। ये पास्ट, पास्ड नहीं है, पास्ट, हिप्ड, हैश्ड। अब खुद भी आप उच्चारण करिए तो हिप्ड बोलने में मुश्किल होता है, हिप्ड, बुक्ड,
है ना। अब ये क्या है, फोनेटिक ट्रांसक्रिप्शन है। ब उ, है ना, ब छोटी ऊ क ट, ईडी के बदले में ट। पास्ट हम बोलते हैं वैसे, लेकिन हमको मालूम नहीं रहता है कि वहां पे ईडी के जगह में ट का उच्चारण आ रहा है ना। ये आईडी भी नहीं होना है, डी ड भी नहीं होना है, ये क्या होगा, पास्ट। प आ स ट, पास्ट। हिप्ड, है ना, हैस्ट, है च ट, ह बड़ी प ट, हिप्ड। तो ये हम फिर से देख लेते हैं कि वॉइस्ड कॉन्सोनेंट्स और वॉइसलेस कॉन्सोनेंट्स। वॉइसलेस कॉन्सोनेंट्स पास्ट टेंस मेकर में ट को छोड़ के बाकी सभी में ईडी के जगह में ट का उच्चारण होता है। और ट के लिए क्या होता है, इड का उच्चारण होता है, डॉटेड, डॉटेड। और वॉइस्ड कॉन्सोनेंट्स में ईडी के जगह में रॉबेड नहीं बोलना है, रॉब्ड, ड का उच्चारण होगा। साउंड्स में भी ड का उच्चारण होगा। So this was the class for now. In tomorrow's class, we will study about the typical cases of plurals. Plurals में कहाँ पर हम bushes को bushes बोलेंगे, कहाँ पर z का उच्चारण आता है, कहाँ पर is का उच्चारण आता है, तो इसको हम देखेंगे। Thank you students.